बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वियर्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वियर्स कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। वियर्स आज मैं आपको ऑल काफ प्लस सिरप का मुकम्मल रिव्यू दूंगा जो हर किस्म की खुश खांसी, तर खांसी, बलगमी खांसी, दमा और सांस की तकलीफ वाली के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। ऑल का प्लस सिरप किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे और नुकसानात क्या हैं, इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। भैया सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें। भैया बात करते हैं ऑल का प्लस सिरप की पैकेजिंग की, तो इसके एक पैक में 120 ml सिरप होता है और इसकी कीमत 250 रुपये है। ये गेट्स फार्मा कंपनी के प्रोडक्ट है जो एक मल्टीनेशनल कंपनी है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर और फार्मेसी स्टोर से आसानी से मिल जाता है। यस बात करते हैं ऑल का प्लस सिरप की फार्मूलेशन की, तो इसकी फार्मूलेशन में आईवी लीव एक्सट्रैक्ट, थाइम और लिकोराइज होता है। थाइम एक मल्टी विटामिन्स और मल्टी मिनरल्स है जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही मुफीद है। इसमें विटामिन सी काफ़ी मकदार में होता है जो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है और ये बलगमी खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। और लिकोराइस एक एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी है जो सांस की नालियों की सूजन को ख़त्म करती है। ये शुगर फ्री सिरप है और अल्कोहल फ्री सिरप है। इसको शुगर के मरीज़ भी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। वियर्स बात करते हैं ऑल काफ प्लस सिरप का सही तरीका इस्तेमाल और ख़ुराक की, तो ऑल कफ प्लस सिर्फ हर उम्र के लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से 15 साल है, दिन में एक चाय का चमचा 2 बार इस्तेमाल करें, यानी कि एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम इस्तेमाल करें। और बड़ों के लिए एक खाने का चमचा दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, यानी कि एक चम्मच सुबह, एक चम्मच दोपहर और एक चम्मच शाम इस्तेमाल करें। या आप अपनी कंडीशन या डॉक्टर की हदायत के मुताबिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वियर्स बात करते हैं ऑल कफ सिरप का वो किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और इसके फ़ायदे क्या हैं। ऑल कफ सिरप का मेन इस्तेमाल बलगमी खांसी के लिए है। ऐसे लोग जिनको बलगमी खांसी है, ऑल कफ सिरप के इस्तेमाल से आपकी बलगम ख़त्म हो जाएगी और आपके फेफड़ों की एयरवेज खुल जाएंगी और आपकी बलगमी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर किसी को खुशक खांसी है तो खुशक खांसी में भी ऑल कफ प्लस सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, ऑल कफ प्लस सिरप ब्रोंकाइटिस के लिए बहुत ही मुफीद है। सांस की तकलीफ़ ब्रोंकाई में इन्फ्लेमेशन की वजह से होती है या बलगम के जम जाने की वजह से होती है। ऑल कफ प्लस सिरप ब्रोंकाई की इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करती है और आपकी बलगम को ख़त्म करती है, जिसकी वजह से आपकी सांस लेने की दुश्वारी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, यानी कि फेफड़ों की नाली में कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है, तो इस कंडीशन में भी ऑल का प्लस सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा अगर किसी को कोई दमे की शिकायत है तो इस कंडीशन में भी ऑल का प्लस सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा अगर किसी को कोई गले में इन्फेक्शन है या गले में कोई ख़राश वगैरह है, तो इस कंडीशन में भी ऑल का प्लस सिरप बहुत ही मुफीद है। इन शॉर्ट ऑल का प्लस सिरप हर किस्म की खांसी, दमा और सांस की तकलीफ़ के लिए बहुत ही मुफीद है। यस बात करते हैं ऑल का प्लस सिरप के नुकसानात की, तो इसके कोई नुकसानात नहीं है। ये सेफ़ टू यूज़ है, इसको रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर इसकी ओवरडोज लेने से आपको कुछ मामूली से नुकसानात हो सकते हैं, जैसा कि आपको न्यूज़िया हो सकता है, आपको वोमिटिंग हो सकती है और आपको बदहज़मी हो सकती है। यस बात करते हैं ओल का प्लस सिरप के कॉन्ट्रा इंडिकेशन की। ऐसे मरीज़ जिनको ओल का प्लस सिरप के किसी भी अज्जा से कोई भी एलर्जी है, ओल का प्लस सिरप हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। और छोटे बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से कम है, इनको ओल का प्लस सिरप हरगिज़ इस्तेमाल ना करवाएं। वियर्स
ये था ओल का प्लस सिरप का मुकम्मल रिव्यू। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और मेडिसन के मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।